स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल सुकरण शर्मा व्लॉग्स पर। जैसा कि अक्सर हम आपको धार्मिक वीडियो से इंट्रोड्यूस कराते हैं, उसी क्रम में आज हम एक डिफरेंट वीडियो लेके आपके सामने आए हैं। वीडियो एक बड़ा ही दमदार होने वाला है। सबसे पहले कि आप चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आज का हमारा वीडियो खांसी, सर्दी, जुकाम को लेकर है, जिसमें हम आपको एक आयुर्वेदिक हेल्थ टिप्स देंगे, जिससे कि आप कितनी ही पुरानी खांसी हो, सूखी खांसी हो, नज़ला हो, इससे आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो हमने काफ़ी देसी शोध के बाद में इन जड़ी बूटियों के बारे में, जो कि हर घर की हर बेसिक ज़रूरत होती है और हर किसी के पास ये सामान अवेलेबल होता है, इनके बारे में आपको बताने के लिए ये वीडियो बनाया है। क्योंकि सर्दी का मौसम चल रहा है और खांसी एक आम समस्या बनी हुई है। तो हम आपको बताते हैं कि सबसे पहले फ्राई पैन लें और फ्राई पैन के अंदर देसी घी की 1 चम्मच डाल लें। उसके बाद भुनी हुई अदरक लें और उसके छिलके उतार लें और उसके बाद में इसको घिया कद्दूकस जो होता है उससे कद्दूकस कर लें। उसके बाद थोड़ा सा गुड़ लें और फ्राई पैन के अंदर घी डालें और गैस ऑन कर लें और घी के अंदर कद्दूकस किया हुआ अदरक का पेस्ट इसमें डालें। इसके अंदर गुड़ के छोटे छोटे टुकड़े कर कर इस गुड़ को डाल लें। अब इसको हिलाते रहें जब तक इसका कलर प्रॉपर तरीके से ब्राउन कलर ना हो जाए, तब तक इसको हिलाते रहें। जब ये लिक्विड होने लगें तो इसमें कुछ मात्रा के अंदर जैसे 1-2 चम्मच हल्दी डाल लें और 1-2 चम्मच इसके अंदर काला नमक जिसको बोलते हैं, सेंधा नमक जिसको बोलते हैं, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर इसमें डाल लें। इन सभी के पेस्ट को हिलाते रहें और इसकी एक लेवी तैयार कर लें। और जैसे ये एक लिक्विड टाइप का बन जाता है तो इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें। ये छोटी छोटी गोलियां आप बना के इसको किसी डिब्बे या बॉक्स में रख लें, ताकि आपको जब भी खांसी हो, गले में खराश हो, या बच्चों को खांसी है, गले में खराश है, या दमा की तकलीफ है, श्वास का फूलना आदि प्रकार की समस्याएं हैं, इन सब की समस्याओं के लिए एक घर में बनाई हुई आयुर्वेद की टैबलेट आप सभी के लिए काम करेगी। तो सभी एक बार इस आयुर्वेदिक नुस्खे को आजमाएं और इस प्रकार की खांसी जैसी समस्याओं से निजात पाएं। हर किसी के घर में ये सारा सामान उपलब्ध रहता है और आशा करते हैं कि आपको हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी बेहद ही पसंद आई होगी। अगर बेहद पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी और सारी इन्फॉर्मेशन एक दूसरे तक पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद। मिलते हैं आपसे ऐसे ही एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।